ਐਨਰੋਸਿਮ ਸੀਰਪ ਸਾइमंस कंपनी का बने 100 ml की पैकिंग है। एनरोफ्लॉक्सासिन इसका फार्मूला है। ये ब्रॉड स्पैक्ट्रम एंटीबायोटिक है। ये मुर्गियां विच, कबूतरां विच और तोतियां विच इस्तेमाल होंदा है। रानी खेत का बहुत ही अच्छा ये सीरप है। और भी सांस की प्रॉब्लम होवे परिंदियां नूं या अंतड़ियां की सोजिश होवे तो ये 1 मिलीलीटर 2 लीटर पानी च मिक्स करके 3 ਤੋਂ 5 दिन लगातार दिओ तो इंशाअल्लाह तुहाडे परिंदे बीमार नहीं होने लगे। शुक्रिया।